बैंकों और एटीएम में जहां लोगों की भीड़ उमड़ रही है, वहीं दूसरी ओर शनिचरी का थाना स्थित पंजाब नेशनल बैंक की शाखा में अजगर सांप आ जाने से अफरा तफरी मच गई। ऐसे में सांप पकड़ने वालों को बुलाकर सांप पकड़ा गया। घटना सुबह करीब 11:30 बजे की है। बैंक प्रबंधन को सूचना मिली कि बैंक के तहखाने में सांप आ गया है। इस पर सांप पकड़ने वाले को बुलाया गया, तब जाकर बैंक कर्मियों ने राहत की सांस ली। मुझे सूचना मिली थी कि 11:30 बजे पंजाब एंड सिंध बैंक शनिचर जी के थाने में सांप आया हुआ है अंडरग्राउंड के अंदर, जो अजगर प्रजाति का है। पड़ताल करके तहखाने के अंदर था, पड़ताल करके मैंने इसको पकड़ा है, जो अजगर प्रजाति का सांप है।